ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਡੱਲੇਵਾਲ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਪਹੁੰਚੇ ਭਾਈ ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬਿੱਟੂ। ਕੋਮਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮੋਰਚੇ ਨੇ ਵੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਹੋਏ ਧੱਕੇ ਦੀ ਕੀਤੀ ਨਿਖੇਧੀ। ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਗੋਲੂਵਾਲ ਵਿਖੇ ਕੀਤੀ ਗਈ ਗੁਟਕਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ। ਜੁਝਾਰੂ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੀਆਂ ਆਗੂ ਸਫ਼ਾ ਵਿੱਚ ਰਹੇ ਪੰਥ ਸੇਵਕ ਭਾਈ ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬਿੱਟੂ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਮਾਤਾ ਕੁਸ਼ਲਿਆ ਹਸਪਤਾਲ ਪਟਿਆਲਾ ਵਿਖੇ ਪੁਲਿਸ ਹਿਰਾਸਤ ਵਿੱਚ ਰੱਖੇ ਜਾ ਰਹੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਡੱਲੇਵਾਲ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਸਰਦਾਰ ਡੱਲੇਵਾਲ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਪਹੁੰਚੇ ਭਾਈ ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬਿੱਟੂ ਦੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਬਾਹਰ ਨਾਕੇ ਉੱਤੇ ਰੋਕ ਲਿਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭਾਈ ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਬਾਹਰ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੀਆਂ ਆਪ ਅਤੇ ਭਾਜਪਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਸੰਘਰਸ਼ ਉੱਪਰ ਕੀਤੇ ਗਏ ਜ਼ਬਰ ਦੀ ਸਖ਼ਤ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿਖੇਧੀ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੂਬਾ ਅਤੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦਿੱਲੀ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਕਿੱਟ ਦੀ ਲੁੱਟ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਉੱਤੇ ਜ਼ਬਰ ਦੀ ਨੀਤੀ ਉੱਤੇ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਨਾਲ ਤਾਲਮੇਲ ਕਰਕੇ ਭਾਈ ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਦੁਪਹਿਰ ਬਾਅਦ ਸਰਦਾਰ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਡੱਲੇਵਾਲ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਲਚਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੀ ਹਿਮਾਇਤ ਕੀਤੀ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਡੱਲੇਵਾਲ ਨੇ ਕਿਸਾਨੀ ਮੁੱਦਿਆਂ ਉੱਤੇ ਮਨ ਵਰਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਬਰੀ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਦਰਬਾਰ ਨੇ ਕਿਸਾਨ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੌਰਾਨ ਕਿਸਾਨ ਧਿਰਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਵਾਅਦੇ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਕਿਸਾਨ ਮੁੜ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਰਾਹ ਪਏ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਿਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਲੂਮ ਧਿਰ ਹਨ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਜਾਬਰ ਧਿਰ ਹੈ। ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਬਖਸ਼ੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਜਰਵਾਣੇ ਦੀ ਭੱਖਿਆ ਦੇ ਆਦੇਸ਼ ਅਨੁਸਾਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਸਹਿਯੋਗ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਫਰਜ਼ ਦੀ ਪੂਰਤੀ ਲਈ ਸਰਦਾਰ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਡੱਲੇਵਾਲ ਸਮੇਤ ਨਜ਼ਰਬੰਦ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਲੋਕਾਈ ਦੇ ਭਲੇ ਹਿੱਤ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੀ ਹਿਮਾਇਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਲਈ ਲੱਗੇ ਕੌਮਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਮੋਰਚੇ ਨੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਪਟਿਆਲਾ ਵਿਖੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਗਏ ਮਾੜੇ ਸਲੂਕ ਅਤੇ ਧੱਕੇ ਦੀ ਸਖ਼ਤ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿੰਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਬਾਪੂ ਗੁਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੌਮਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮੋਰਚਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਹਿਮਾਇਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਅਣਮਨੁੱਖੀ ਵਿਵਹਾਰ ਹੈ ਜੋ ਆਪਣੇ ਹੱਕਾਂ ਲਈ ਧਰਨੇ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਸਨ। ਪਟਿਆਲੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਸਿੱਧੂਪੁਰ ਵੱਲੋਂ ਜਿਸ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਡੱਲੇਵਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਵਰਕੌਮ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਅੱਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਦਫ਼ਤਰ ਹੈ ਪਟਿਆਲੇ 'ਚ, ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ 20 ਨੁਕਤਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਧਰਨਾ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਡੱਲੇਵਾਲ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਾਰ ਸਾਥੀ ਹੋਰ ਮਰਨ ਵਰਤ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਸੀ ਉਸ ਦਿਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੈ ਕੇ ਧਰਨਾ ਲਾਇਆ ਸੀ ਉਹ 8 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਖਤੀ ਰੂਪ 'ਚ ਮੰਗ ਚੁੱਕੀ ਸੀ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਨਾਲ ਪਾਵਰਕੌਮ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਆ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਉਹ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਇਸ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਗੂ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਧਰਨਾ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜਿਸ ਦੀ 10 ਜੂਨ ਨੂੰ ਕੌਮੀ ਇਨਸਾਫ ਮੋਰਚੇ ਵੱਲੋਂ ਦਾਸ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਵੀ ਕਰਕੇ ਆਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਬੋਲ ਕੇ ਆਇਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਪਹਿਲ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਉਹ ਮੰਗਾਂ ਮੰਨਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਸੋ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਤਕਰੀਬਨ 6 ਵਜੇ ਸਵੇਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਦਰਿੰਦਗੀ ਦਾ ਉੱਥੇ ਕਰਕੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਕਰਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਟੈਂਟ ਵਗੈਰਾ ਸੀ ਸਾਰੇ ਪਲੱਟ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਰਕਰ ਬੈਠੇ ਸੀ, ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਡੱਲੇਵਾਲ ਆਪ ਬੈਠੇ ਸੀ ਮਰਨ ਵਰਤ 'ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਬਰਦਸਤੀ ਚੁੱਕਿਆ ਉੱਥੇ ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਸਮਾਨ ਟੈਂਟ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰੇ ਸੀ ਉਹ ਚੱਕ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਲੈ ਗਈ। ਸੋ ਇਹ ਬਹੁਤ ਮਾੜੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇੱਕ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਘਟਨਾ ਕਰੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਹਨੂੰਮਾਨਗੜ੍ਹ ਦੇ ਗੋਲੂਵਾਲ ਤੋਂ ਬੇਅਦਬੀ ਦੀ ਘਟਨਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੰਗਤਾਂ ਵਿੱਚ ਭਾਰੀ ਰੋਸ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਹੋਈ ਬੇਅਦਬੀ ਦੇ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਵੇਗਾ। ਦਰਅਸਲ ਅੱਜ ਵਾਰਡ ਨੰਬਰ 5 ਨੇੜੇ 3 ਚੱਕ ਵਾਲਾ ਬੱਸ ਅੱਡਾ ਗੋਲੂਵਾਲ ਮੰਡੀ ਰਾਜਸਥਾਨ ਵਿਖੇ ਸ਼੍ਰੀ ਸੁਖਮਣੀ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਆਸਾ ਦੀ ਵਾਰ ਦੇ ਨਿਤਨੇਮ ਗੁਟਕਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਅੰਗਾਂ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਗੁੱਸੇ ਦੀ ਲਹਿਰ ਫੈਲ ਗਈ। ਇਲਾਕੇ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਫੜੇ ਜਾਣ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਰੀਬ 3 ਘੰਟੇ ਸੜਕ ਜਾਮ ਕਰਕੇ ਰੋਸ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਕੱਲ੍ਹ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਗੋਲੂਵਾਲ ਬੰਦ ਦੀ ਵੀ ਕੋਲ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਸਵੇਰੇ 10 ਵਜੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਮਹਿਤਾਬਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਭਾਰੀ ਇਕੱਠ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ ਬਰੀਕੀ ਨਾਲ ਤਫਤੀਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਜਲਦ ਤੋਂ ਜਲਦ ਫੜੇ ਜਾਣ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਵੀ ਦਵਾਇਆ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਗੋਲੂਵਾਲਾ ਨਿਵਾਦਨ 5 ਨੰਬਰ ਵਾਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਹੀ ਘਿਨੌਨੀ ਜਿਹੜੀ ਘਟਨਾ ਘਟੀ ਹੈ। ਗਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਖਰ ਦੁਪਹਿਰੇ 12:30 ਵਜੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਸ਼੍ਰੀ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਗੁਟਕਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਗ 300 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 450 ਤੱਕ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਾਲਦੇ ਅੰਗ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਫਾੜ ਕੇ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਿਲਾਰੇ ਗਏ ਨੇ। ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸੂਚਨਾ ਦਿੱਤੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ। ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੈਗਾ।
ते अपील कर रहे हैं इलाके दीयां संगतां नूं कि वध तों वध भाई गोलू वाला गुरद्वारा साहिब विखे पहुंचो। ये नित दी कहानी बन चुकी है इदां दे दुष्ट लोकां वास्ते। इन्हां नूं इन्हां दा जिहड़ा असलीयत जिहड़ी इन्हां नूं दिखाउणी औकात इन्हां नूं दिखाउणी पवेगी। ते उह सारियां संगतां जाणदियां ने सिख रवायतां दे अनुसार इन्हां नूं औकात किवें दिखाउणी। संगतां दे चरणां 'च अपील है पंजाब दे विच संगतां जिहड़े भी सिंह साहिब जां भी जथेबंदियां भी है वध तों वध गोलू वाला गुरद्वारा साहिब विखे पहुंचो। हजे तक कोई पता नहीं चलिया गया कित्थों गुटका साहिब जी दे अंग पहुंचे ने इत्थे, किने खलारे ने, ना कोई इत्थे सीसीटीवी कैमरे ने, पता नहीं चल रहा है। इस करके संगतां दे चरणां विच बेनती है कि वध तों वध गोलू वाला गुरुघर विखे पहुंचो ताकि इहो जिहे दुष्ट का पता करके इन्हां नूं सुधा लाया जाए। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतह। संयुक्त किसान मोर्चे के सत्त आगुआं नूं पटियाला दे माता कौशल्या हस्पताल विच रखिया गया है, जिस दे एक कमरे नूं आरजी जेल बना दिता गया है। पुलिस दा सख्त पहरा है जिथे कोई भी इन्हां आगुआं नूं मिल नहीं सकदा। कल तो संयुक्त किसान मोर्चे के सत्त आगू जगजीत सिंह डल्लेवाल, सुखदेव सिंह भोगराज, कुलविंदर सिंह, तरसेम सिंह, सुखजीत सिंह, हरभगवान सिंह अते बेअंत सिंह नूं माता कौशल्या हस्पताल विच रखिया गया है। पुलिस अनुसार इन्हां दा मरण वरत तुड़वा दिता गया है, पर सूत्रां मुताबक हाले तक किसानां ने मरण वरत नहीं तोड़िया है। सगों किसान आगू जगजीत सिंह डल्लेवाल ने कहा है कि जेकर मंगां ना मनियां गईयां तां उह पाणी पीणा भी छड्ड देणगे। पंजाब दे फरीदकोट दे बरगाड़ी बेअदबी मामले नाल संबंधित कोटकपुरा गोलीकांड की सुनवाई फरीदकोट की अदालत विच हुई। साबका DIG अमर सिंह चहल अते गुरदीप सिंह अदालत विच पेश होए, जबकि सुखबीर सिंह बादल समेत होर मुलजमान ने अपनी हाजिरी मुआफ करवाई। हुण 7 जुलाई नूं मुड़ सुनवाई होवेगी। इस तो पहले इस मामले की सुनवाई 30 मई नूं हुई सी। सुनवाई दौरान अकाली दल दे प्रधान सुखबीर सिंह बादल अदालत विच पेश होए। दस दिए कि कोटकपुरा गोलीकांड विच 2 FIR 129/18 अते 192/15 दर्ज हैं। इस मामले में ADGP LK यादव और SSP बठिंडा गुलनीत सिंह खुराना की अगवाई वाली SIT ने साबका मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल की मौत तो एक दिन पहला 24 पन्न का सप्लीमेंटरी चलान पेश किया है। इस तो पहला 24 फरवरी 2022 फरीदकोट अदालत में 7000 पन्न की चार्जशीट दाखिल की गई सी। चलान में SIT ने साबका मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल, अकाली दल के मुखी सुखबीर सिंह बादल, तत्काली DGP सुमेर सिंह सैनी, तत्काली IG परमराज उमरा नंगल, SSP मोगा चरणजीत शर्मा, SSP फरीदकोट सुखमिंदर मान, DIG फिरोजपुर अमर सिंह चहल अते SIT फिर थाना सिटी कोटकपुरा गुरदीप सिंह नूं दोषी बनाया गया सी। तत्काली DGP सुमेर सैनी अते पंजाब दे साबका उप मुख्यमंत्री सुखबीर सिंह बादल नूं इस घटना दे मुख साजिशकर्ता वजो नामजद किया गया है, जबकि साबका मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल ते साजिश नूं अंजाम देण दा दोष है। तत्काली IG उमरा नंगल, DIG फिरोजपुर अमर सिंह चहल अते SSP मोगा चरणजीत सिंह ते साजिश नूं अंजाम देण दा दोष है। फरीदकोट दे तत्काली SSP सुखमिंदर सिंह मान अते कोटकपुरा दे SHO गुरदीप सिंह खिलाफ साजिश रचन, तत्थ छुपाउण अते तत्थां नूं तोड़ मरोड़ के पेश करन दे दोष लगे हन। कनेडा तो डिपोर्ट होने के जोखम का सामना कर रहे वड्डी गिनती भारतीय विद्यार्थियों की वतन वापसी रोकने लिए उत्थों की सरकार एक प्रक्रिया उत्ते काम कर रही है। जिक्र योग है कि ये विद्यार्थी जिन्हां विच बहुते पंजाबी हैं ते फर्जी दाखला पत्रां राही वीज़ा लैण दे दोष लगे हैं। आवास मंत्री फ्रेजर ने कहा कि विद्यार्थियों नूं हुण यह साबित करन दा मौका दिता जाएगा कि उन्हां दा फायदा उठाया गया है। विद्यार्थियों के दाखला पत्र जाली होने बारे प्रशासन नूं मार्च विच पता लग्या सी जद ये पक्की रिहायश लई अप्लाई कर रहे सन। सोमवार संसद विच जवाब दिंदिया फ्रेजर ने कहा कि बेकसूर विद्यार्थी जो कि धोखाधड़ी के शिकार हैं उन्होंने ये साबित करन दा मौका दिता जाएगा कि उन्होंने फायदा उठाया गया है। सरकार इसलिए एक ढुकवां हल उपलब्ध करवाएगी। उन्होंने कहा कि भविख बारे बनी इस बेयकीनी कारण कई विद्यार्थी मानसिक तनाव का शिकार हैं। NDP मैंबर जेनी कवान वालों पूछे सवाल के जवाब में फ्रेजर ने यह टिप्पणी की है। हालांकि मंत्री ने नाल ही कहा है कि धोखेबाजा का इस साजिश में शामिल व्यक्तियों को कैनेडा के कानून की पालना न करने का नतीजा भुगतना पवेगा। जिक्र योग है कि भारत कई बार इन विद्यार्थियों का मुद्दा कैनेडियन अथॉरिटी को उठा चुका है तो मनुखी पहुंच अपनाने का सद्दा दिता है क्योंकि विद्यार्थी एजेंट की धोखाधड़ी के पीड़ित हैं। मिली जानकारी अनुसार राजधानी इंफाल विच बीते रात करीब 10 बजे गोलीबारी हुई। लंबे समय तक चली गोलीबारी विच 9 लोगों की मौत हो गई है। इस दे नाल ही 10 लोग जख्मी भी हुए हैं। जख्मियों नूं तुरंत इलाज लई इंफाल लिजाया गया है। कुछ मृतक व्यक्तियों के शरीर से कट के निशान अते कई गोलियों के जख्म भी हैं जो हिंसा की गंभीरता नूं दर्शा रहे हैं। दस दिए कि मणिपुर विच पिछले एक महीने तो चल रही हिंसा विच घट्टो घट 100 लोगों की मौत हो चुकी है अते 310 लोग जख्मी हो गए हैं। दरअसल मणिपुर का मीति भाईचारा उन्होंने अनुसूचित जाति का दर्जा देने की मांग कर रहा है। इस दे खिलाफ 3 मई नूं सूबे के पहाड़ी जिलों में कबायली एकता मार्च कढ़िया गया सी, जिस तों बाद सूबे विच हिंसा भड़क गई। सूबे के 16 विचों 11 जिलों में करफ्यू लागू है। इस दे नाल ही पूरे सूबे विच इंटरनेट सेवावां मुअत्तल हैं।
कुरुक्षेत्र विच प्रदर्शन कर रहे किसानों की वड्डी जीत हुई है। खट्टर सरकार किसानों दी मंगां दे सामने झुकण नूं मजबूर हुई है अते सारियां मंगां नूं मान लिया गया है, जिस तों बाद किसान आगू राकेश टकैत ने दिल्ली जम्मू हाईवे ते धरना खत्म करन दा फैसला लिया है। सरकार खिलाफ मिली जीत तों बाद किसानों ने खुशी विच आतिशबाजी भी की। किसान आगू राकेश टकैत अते प्रशासन दे विचाले कई राउंड मीटिंग हुई, जिस तों बाद सरकार ने वादा किया है कि वह किसानों तों सूरजमुखी की फसल केंद्र वालों तय MSP ते ही खरीदेगी। इस तों इलावा अंदोलन दौरान किसानों दीआं जिहड़ियां गड्डियां जब्त कीतीआं गईआं सन उह वी किसानों नूं वापस कर दित्तीआं जाणगीआं। किसानों खिलाफ़ दर्ज मामले भी वापस लैण नूं सरकार राजी हो गई है, पर गुरनाम सिंह चडूनी अते उन्हां दे साथियों नूं लै के हुण वी मामला भखिआ होइआ है। सरकार ने कहा कि मामला हाईकोर्ट विच है, उन्हां दी रिहाई दे लई कुछ दिन लगणगे। चडूनी ने भी MSP नूं लै के प्रदर्शन शुरू किया, पर प्रशासन ने जदों उन्हां नूं रोकिया तां उन्हां ने दिल्ली जम्मू हाईवे ते जाम लगा दिता। पुलिस ने हाईकोर्ट का हवाला देंदे हुए किसानों नूं जबरन चुकिया ते गिरफ्तार किया। जदों अदालत विच गुरनाम सिंह चडूनी नूं पेश किया गया सी तां उन्हां ने जमानत लैण तों साफ इनकार कर दिता, जिस तों बाद किसानों ने अंदोलन होर तेज़ कर दिता। भारतीय किसान यूनियन टकैत के प्रधान राकेश टकैत समेत होर जथेबंदियां भी कुरुक्षेत्र पहुंच गईआं ते उन्हां ने धरना शुरू कर दिता। देश के प्रधानमंत्री बनाम स्टेट के मुख्यमंत्री के बीच में, और हम आगे भी MSP पर लड़ाई पूरे देश का लड़ेंगे और लड़ाई को लेकर चलेंगे। प्रधानमंत्री को आगे करेंगे, जो प्रधानमंत्री का रेट है वो हर स्टेट में देना पड़ेगा। प्रधानमंत्री का रेट है वो देना पड़ेगा, भारत सरकार का रेट है MSP वो देना पड़ेगा, और MSP गारंटी कानून के लिए बड़े आंदोलन की जरूरत पड़ेगी। ये बड़े आंदोलन की जरूरत शुरुआत जाम खोल दिया, वो इनकी प्रक्रिया है, कोर्ट की प्रक्रिया है, एक दो दिन में वे आ जाएंगे। आंदोलन समाप्त हुआ है, किसान का जो भी भारत सरकार का भाव है वो मिलेगा। स्वामीनाथन की रिपोर्ट, अगर नहीं मिला ये कोई किराए पर नहीं आते, फिर यही है। स्वामीनाथन की रिपोर्ट लागू करवाना चैलेंज होगा, वो भी उसपे एक आंदोलन होगा। स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट और MSP गारंटी करो, ये दो सवाल सर। नहीं नहीं कोई नहीं, सरकार को नाम किसी सरकार को झुकाते ना किसान झुकता, ये एक समझौता है, हमारा हक है, उसको हमने मांगा, हम किसी को नहीं मानेगा, उसका काम नहीं करेगा। कितनी बड़ी जीत मानते हैं सर इसको, आज जो जीत हुई आप? समझौता है और हमने उस समझौते पे डिमांड करी है, जो भारत सरकार के रेट है वो हमने मांगा है जी। उन्हों का स्पेशल मैसेज आया सी भी मेरी रिहाई की मंग ना की जाए, सिर्फ MSP के मुद्दे उत्ते ध्यान रखा जाए सारा। नहीं जमानत तो करवानी होनी जी, एडवोकेट वैसे तो अपनी जी कानूनी प्रक्रिया उस लगे हुए आ, पर असी जमानत नहीं लौनी, असी बेल करवानी नहीं, तो इस बारे इस करके फिर असी एडवोकेट साहब नाल कोई गल भी नहीं कर रहे जमानत बारे दे, ना ही आप कोई कागज़ तैयार कर रहे हो जमानत, क्योंकि जमानत आपां लेनी ही नहीं है, जमानत नहीं लेनी। जे बाहर कढ़ो तो अं कढ़ो, क्योंकि सारी धाराएं झूठियां ने, तो अपने हक्कां की लड़ाई लड़न वास्ते उत्थे बैठे सी, इस करके असी जमानत नहीं करवाते। ये सारे केस झूठे आ, सारी दुनिया नूं पता, सरकार नूं खुद पता भी झूठे केस, इस करके असी जमानत नहीं करवानी, असी अं बाहर कढ़ाउणा। असम की डिब्रूगढ़ जेल में बंद भगवंत सिंह उर्फ प्रधानमंत्री बाजेके ने अपनी गिरफ्तारी को गैर कानूनी दसिया है। इस संबंधी भगवंत सिंह उर्फ प्रधानमंत्री बाजेके ने पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट में एक पटीशन दायर की है, जिस प्रधानमंत्री बाजेके ने कहा है कि मेरे खिलाफ़ पुलिस वालों की गई कार्रवाई गैर कानूनी है। प्रधानमंत्री बाजेके ने अपने वकील के राही NSA लॉ में चुनौती दी है। भगवंत सिंह उर्फ प्रधानमंत्री बाजेके के नाल नाल डिब्रूगढ़ जेल में बंद उन्होंने साथी बसंत सिंह और कुलवंत सिंह ने भी पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट का रुख किया है। बसंत सिंह और कुलवंत सिंह ने भी NSA लॉ और अपनी गिरफ्तारी को चुनौती दी है। प्रधानमंत्री बाजेके ने अपने वकील राही पटीशन विच हाईकोर्ट तो मांग की है कि उन्होंने गिरफ्तारी को खत्म करके जेल तो रिहा किया जाए। दरअसल उसने 23 फरवरी 2023 को पंजाब के अजनाला पुलिस स्टेशन से हुए हमले में शामिल होने का दोष है। हुण मुलजमान ने नज़रबंदी के हुक्मों हाईकोर्ट में चुनौती दी है और इन्हों गैर कानूनी दसदियां रद्द करने की मांग भी की है। हाईकोर्ट दायर पटीशन से इस हफ्ते सुनवाई होगी। चक्रवाती तूफान बिपरजोय का खतरा दिनों दिन वाधा जा रहा है, जिस कारण गुजरात की सूबा सरकार लोगों को सुरक्षित रखने लिए हर संभव कोशिश कर रही है। इस लड़ी विच मंगलवार तक राज सरकार वालों 8 जिलों के 37,000 तो वध लोगों को शैल्टर होम विच भेजा गया सी। तूफान के खतरे को देखते हुए कई सरकारी एजेंसियां ने गुजरात के सूरा शैल्टर और कच्छ के तटी जिलों से वड्डा अलर्ट जारी किया है। खदशा जताया जा रहा है कि वीरवार शाम को जुखाओ विच 125 तो 135 किलोमीटर प्रति घंटा और 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार नाल हवावां चल सकदियां हन। जिवें ही चक्रवाती तूफान बिपरजोय गुजरात के तटवर्ती जिलों वल वध रहा है, इस दे नाल ही मौतों की गिनती भी वध रही है।
मंगलवार को दो मौतों तो बाद हुण तक कुल पांच लोगों की मौत हो चुकी है। भारत के मौसम विभाग ने पूर्व अनुमान के अनुसार चक्रवात हुण एक बहुत गंभीर चक्रवाती तूफान तो कमजोर हो गया है पर राज विच दाखल होने से व्यापक नुकसान कर सकता है। IMD के मुखी मृत्युंजय महापात्रा ने कहा कि चक्रवात कारण कच्छ देवभूमि द्वारका जामनगर ते पोरबंदर विच अलग अलग थावां ते बहुत ज्यादा भारी बारिश हो सकती है। पछमी रेलवे ने एक बयान विच कहा है कि गुजरात के बिपरजोए प्रभावित खेतरां तो शुरू होने वाली जाण वाली या बंद करन वाली लगभग 95 ट्रेनां 15 जून तक रद्द या थोड़े समय लिए रद्द रहनगियां। इस तो पहला सोमवार को पछमी रेलवे के जनरल मैनेजर अशोक कुमार मिश्रा ने कहा कि असी चक्रवात बिपरजोए की लगातार निगरानी कर रहे हाँ। असी अपने हेडक्वार्टर ते काफत कंट्रोल रूम स्थापित किया है और भुज गांधी धाम पोरबंदर ते ओखा विखे ADRM भी तैनात किए हैं। इस चक्रवात एक बहुत गंभीर चक्रवाती तूफान वजो लैंडफॉल करने की उम्मीद है। महापात्रा ने कहा कि नुकसान की संभावना व्यापक हो सकती है। 6 मीटर की ऊंचाई तक पहुंचने वाली समुद्री लहर सूरा शटर और कच्छ के नीवे इलाके में डूब सकती हैं। IMD ने गिर नैशनल पार्क और सोमनाथ मंदिर वर्गिया होर मशहूर थावां पर भी सख्त निगरानी रखने की सिफारिश की है।